अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद शिफा खाना में खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों के सामने हमने सुहागा बरियाँ किया है, जिसमें हमने सबसे पहले उसे छोटे पीसों में छोटे साइज़ करके तवे के ऊपर बरियाँ किया, खुश्क करके पीस के आपके सामने रखा है। हमारे दवाखानों पे मुख्तलिफ नुस्खा जात में इस्तेमाल होता है, तो आपके सामने ये बिल्कुल पीसा हुआ बारीक पाउडर की तरह ये अब नुस्खा जात में इस्तेमाल होगा इंशाअल्लाह।